दोस्तों इंतजार हुआ खत्म। वन प्लस स्मार्टफोन की जो न्यू सीरीज है वो काफी जल्दी लॉन्च होने वाली है। सारे लोगों को वन प्लस स्मार्टफोन की जो न्यू सीरीज है उसका काफी टाइम से इंतजार था, बट अब ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा क्योंकि 2 दिन में यानी कि 14 अप्रैल को वन प्लस स्मार्टफोन की न्यू सीरीज जो है यानी कि वन प्लस 8 सीरीज वो लॉन्च होने वाली है। तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वन प्लस 8 सीरीज के जो स्मार्टफोन्स हैं यानी कि वन प्लस 8 और वन प्लस 8 प्रो के बारे में। इन दोनों फोन्स के अलावा इस सीरीज में एक और फोन होने वाला है जिसका नाम है वन प्लस 8 लाइट, या फिर अभी कंपनी ने उसका नाम चेंज करके शायद वन प्लस जेड कर दिया है। बट उस स्मार्टफोन की आज की इस वीडियो में हम बात नहीं करेंगे। आज की इस वीडियो में सिर्फ बात करेंगे वन प्लस 8 और वन प्लस 8 प्रो के बारे में। तो चलिए फिर बिना देरी के आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। बिना स्किप किए वीडियो को पूरा जरूर देखना क्योंकि वीडियो के एंड में आपको इस सीरीज से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका डिजिटल दोस्त शुभम और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना, इससे मुझे न्यू वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए फिर बिना देरी के शुरू करते हैं। बात कर लेते हैं दोनों स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में। दोनों ही स्मार्टफोन के जो स्पेसिफिकेशन है वो ज्यादातर सेम है, इसलिए दोनों स्मार्टफोन्स की साथ में बात करेंगे। दोनों ही स्मार्टफोन के जो डायमेंशंस हैं वो ऑलमोस्ट सेम है, बट वन प्लस 8 प्रो जो है वो वन प्लस 8 से थोड़ा सा बड़ा होने वाला है साइज में। देन उसके बाद आपको दोनों ही फोन्स के पीछे जो है ग्लास फिनिश मिल जाती है विद गोरिल्ला ग्लास 5 प्लस आपको एल्यूमिनियम फ्रेम मिल जाता है। देन नेक्स्ट बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की। तो दोनों ही स्मार्टफोन में जो प्रोसेसर है आपको स्नैपड्रैगन 865 मिल जाता है जो कि काफी ज्यादा आजकल ट्रेंड में है। इसके अलावा ऑपरेटिंग सिस्टम जो है दोनों ही स्मार्टफोन्स का आपको एंड्रॉइड 10.0 मिल जाता है। देन नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिस्प्ले की। तो दोनों ही स्मार्टफोन्स की जो डिस्प्ले है उनमें थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है। वन प्लस 8 में जो है आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है विद फ्लूइड अमोल्ड डिस्प्ले, बट वन प्लस 8 प्रो में जो है आपको रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज का मिल जाता है। दोनों ही स्मार्टफोन्स की जो डिस्प्ले है उसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 6 का प्रोटेक्शन मिल जाता है। देन नेक्स्ट अगर बात करें स्क्रीन साइज की तो वन प्लस 8 में आपको 6.55 इंचेस की स्क्रीन मिल जाती है, वहीं वन प्लस 8 प्रो में आपको 6.78 इंचेस की स्क्रीन मिल जाती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टोरेज की तो दोनों ही स्मार्टफोन में जो है स्टोरेज के आपको 2 वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं। फर्स्ट वेरिएंट जो है वो है 8GB रैम विद 128GB स्टोरेज और सेकंड वेरिएंट जो है वो 12GB रैम और 256GB स्टोरेज के साथ आपको देखने को मिल जाता है। दोनों ही स्मार्टफोन की जो स्टोरेज है वो एक्सपेंडेबल नहीं है, यानी कि आप उसको एक्सपेंड नहीं कर सकते। इट मींस कि दोनों ही स्मार्टफोन में आपको एसडी कार्ड स्लॉट नहीं मिलता। देन नेक्स्ट अगर हम बात करें दोनों ही स्मार्टफोन के साउंड की तो दोनों ही स्मार्टफोन में आपको स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, बट यहाँ पर एक डिसएडवांटेज है, वो ये है कि दोनों ही फोन्स में आपको 3.5 mm का जो जैक है वो नहीं मिलता। इस वजह से आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स जो है वो आ सकती है। नेक्स्ट बात करते हैं नेटवर्क और कनेक्टिविटी की। तो दोनों ही फोन्स जो है वो 5G सपोर्ट करते हैं। देन नेक्स्ट आपको ब्लूटूथ जो है 5.0 मिल जाता है जो कि इन स्मार्टफोन्स में थोड़ी सी अच्छी बात है। अगर बात करें सिक्योरिटी फीचर्स की तो दोनों ही स्मार्टफोन्स में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है और फेस अनलॉक फीचर जो है आपको वो भी मिल जाता है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज यानी कि कैमरास के बारे में। सो वन प्लस 8 में आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिल जाता है। इसमें जो प्राइमरी कैमरा है वो 48 मेगापिक्सल्स का है, जो सेकंड कैमरा है वो आपको 8 मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है और जो थर्ड वाला है वो आपको 2 मेगापिक्सल्स का मैक्रो लेंस मिल जाता है। वहीं अगर हम बात करें वन प्लस 8 प्रो की तो इसमें जो है आपको एक क्वाड रियर कैमरा मिल जाता है। इसमें भी आपको 48 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा मिल जाता है, बट यहाँ पर आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा जो है वो भी आपको 48 मेगापिक्सल्स का मिल जाता है। थर्ड कैमरे की अगर हम बात करें तो वो एक 8 मेगापिक्सल्स का टेलीफोटो कैमरा है जिसमें आपको 30x तक ऑप्टिकल जूम मिल जाता है। एंड फोर्थ वन जो है वो एक 5 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें सेल्फी कैमरा की तो दोनों ही स्मार्टफोन्स में आपको 16 मेगापिक्सल्स का जो है सेल्फी कैमरा मिल जाता है, बट यहाँ पर वन प्लस 8 प्रो में आपको शायद से 32 मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा भी मिल सकता है। जहां अगर बात करें दोनों ही स्मार्टफोन के बैटरी की तो आपको वन प्लस 8 में 4300 mAh की बैटरी मिल जाती है, वहीं वन प्लस 8 प्रो में आपको 4510 mAh की बैटरी आपको मिल जाती है। इसके अलावा अगर बात करें चार्जिंग की तो दोनों ही स्मार्टफोन्स में आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। वन प्लस 8 जो है उसमें आपको 30 वॉट का फास्ट बुक चार्जिंग मिल जाता है, बट यहाँ पर आपको कोई भी वायरलेस चार्जिंग नहीं मिलता है। वहीं अगर हम बात करें वन प्लस 8 प्रो की तो उसमें सबसे पहले तो आपको 30 वॉट का फास्ट बुक चार्जिंग तो मिल ही जाता है। सेकेंड चीज जो है वहां पर आपको 30 वॉट्स का वायरलेस चार्जिंग प्लस 3 वॉट्स का आपको रिवर्स वायरलेस चार्जिंग भी मिल जाता है। दोस्तों नेक्स्ट अगर हम बात करें आईपी रेटिंग की तो जैसे कि वन प्लस के ओल्ड डिवाइसेस में
कोई भी आईपी रेटिंग देखने को नहीं मिलती है। वैसे ही OnePlus 8 में भी आपको कोई भी आईपी रेटिंग नहीं मिलेगी, बट OnePlus 8 Pro जो है उसमें आपको IP68 की आईपी रेटिंग देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों अब जल्दी से बात कर लेते हैं कलर्स की। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन में जो है आपको 3 कलर वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं। OnePlus 8 जो है उसमें आपको फर्स्ट कलर ऑप्शन मिल जाता है ब्लैक, सेकंड कलर ऑप्शन आपको मिल जाता है ग्रीन, बट तीसरा जो कलर ऑप्शन है वो काफी ज्यादा अच्छा और अलग है, बिकॉज इसमें जो है आपको एक मिक्स ग्रेडियंट टाइप कलर मिल जाता है जिसका नाम इंटरस्टेलर ग्लो है। तो ये जो कलर ऑप्शन है वो काफी ज्यादा मस्त और अच्छा सा होने वाला है। OnePlus 8 Pro में भी आपको 3 कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कि फर्स्ट है ग्लेशियर ग्रीन, सेकंड है अल्ट्रामरीन ब्लू और थर्ड है ऑरेंज ब्लैक। सो दोस्तों अब जल्दी से बात कर लेते हैं प्राइस की। सो OnePlus 8 जो है वो 8GB रैम और 128GB स्टोरेज के साथ अप्रॉक्स 50,000 तक का हो सकता है। वहीं 12GB रैम और 256GB स्टोरेज के साथ इसका प्राइस कुछ 55,000 तक पहुंच सकता है। सिमिलरली जो OnePlus 8 Pro है वो 8GB रैम और 128GB स्टोरेज के साथ 65,000 और 12GB रैम 256GB स्टोरेज के साथ 70 to 75,000 तक का हो सकता है। सो दोस्तों जितने भी स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स मैंने आपको आज की इस वीडियो में बताए वो कंफर्म नहीं थे, लीक्ड स्पेसिफिकेशंस थे। तो हो सकता है रियल स्पेसिफिकेशन से ये वाले स्पेसिफिकेशंस थोड़ा ऊपर नीचे हों। और यार अब अगर बात करें इन दोनों फोन्स की अनबॉक्सिंग की, तो पता नहीं इन दोनों फोन्स की अनबॉक्सिंग कैसे होगी, क्योंकि जैसा कि आप सब जानते ही हैं पूरी कंट्री में लॉकडाउन लगा हुआ है और लॉकडाउन बढ़ भी गया है। इस वजह से कोरियर सर्विस जो है वो भी बंद है और हमारे पास भी अनबॉक्सिंग यूनिट जो है वो नहीं आई है। तो पता नहीं दोस्तों इन फोन्स की अनबॉक्सिंग कैसे होगी। खैर जो भी हो मैं आपको अपडेट दे दूंगा। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करना और शेयर करना, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम।